ओडिया स्वास्थ्य टिप्स को आपण मानकु बहुत बहुत स्वागत। आज मु आपण मानक पई गोटे होम रेमेडी आनिछि जहाकू पीले आपणकर ठंडा काश और ज्वर को भल करिबारे सहाय्य करिवो। जदि आपणकर तंटी रे बा गळा रे कफ जमा होइते बा छाती रे कफ जमा होइते एहाकू पीला परे आपणकर गळा रे थिबा कफ भल करिबारे सहाय्य करिवो और ज्वर जदि होइथे आपनको ज्वर को भी भल करिबारे सहाय्य करिवो और ठंडा को भी भल करिबारे सहाय्य करिवो। तेबे चलंतु जानिबा एही माने होम रेमेडी को किपरि तयारी करिबा। एहाकू आपण दिन को 2 थर व्यवहार करें बा पी पारे। पीवा द्वारा आपन को बहुत आराम मिलिबो और ठंडा काश ज्वर को भल करिबारे सहाय्य करबो। जदि वीडियो भल लागिथे लाइक शेयर और सब्सक्राइब करिया को भूलंतु नहीं। धन्यवाद।